हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल। तो आज मैं बताने वाला हूँ कि आप फ्री में वॉलपेपर, लाइव वॉलपेपर, रिंगटोन, अलार्म ये सब कैसे ला सकते हैं अपने फ़ोन में। तो सिंपली आपको सबसे पहले करना है, आपको अपने प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको सर्च करना है जेड ऐप। सो मैंने सर्च करके रखा है। सो यहाँ से आपको ऐप इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको ऐप ओपन कर लेना है। मेरे में डाउनलोड है तो मैं ओपन कर लेता हूँ। ओके फ्रेंड्स, इतना करने के बाद आपको लॉगिन कर लेना है। मेरे में लॉगिन है पहले से। आपको नंबर मांगेगा, वो सब आपको दे देना है। उसके बाद लॉगिन कर लेना है ऐप में। सो उतना करने के बाद आप जेड ऐप के होम पेज पर आ जाएंगे। होम पेज पे आने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे आपको बहुत सारा वॉलपेपर ये सब दिख रहा होगा। ऊपर साइड में आप सर्च कर सकते हैं आपको कौन सा चाहिए, क्या चाहिए, रिंगटोन चाहिए, लाइव वॉलपेपर चाहिए कि वॉलपेपर चाहिए, ये सब आप सर्च कर सकते हैं। और उसके नीचे देखिए दोस्तों, वॉलपेपर, वीडियो वॉलपेपर, बैटरी लेवल, ड्यूअल वॉलपेपर, 24 आवर वॉलपेपर, इसके बारे में हम बात करेंगे अभी इस वीडियो में। सबसे पहले बात कर लेते हैं वॉलपेपर के बारे में। तो यहाँ पे आपको वॉलपेपर के सेक्शन में आना है और यहाँ पे आपको बहुत सारा वॉलपेपर देखने के लिए मिल जाएगा। आप अपने मनपसंद का कोई भी वॉलपेपर लगा सकते हैं। सिंपली आपको वॉलपेपर पर क्लिक कर देना है, आपको जो भी लगाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे पर्पल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से आप सेट कर सकते हैं, सेट वॉलपेपर, स्क्रीन लॉक दोनों पे लगा सकते हैं, या एडजस्ट करके भी लगा सकते हैं, या तो अपने गैलरी में भी सेव कर सकते हैं। सिंपली आपको अगर वॉलपेपर लगाना है, सेट वॉलपेपर पर क्लिक कर देना है। लॉक स्क्रीन पर लगाना है तो सेट लॉक स्क्रीन पर कर देना है। और अगर आपको दोनों पे लगाना है तो सेट बोथ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। एडजस्ट वाले पे क्लिक करोगे तो आप इसको छोटा रिसाइज कर सकते हो। और उसके बाद सेव टू मीडिया फोल्डर। इसका मतलब है कि आप इस इमेज को या इस वॉलपेपर को आप अपने गैलरी में सेव कर सकते हैं और बाद में कभी भी लगा सकते हैं। आई होप कि आप समझ गए होंगे। अब बैक कर लेते हैं। ओके, बैक करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे वॉलपेपर दिख जाएंगे, देख सकते हो दोस्तों। फिर उसके बाद में आपको ऊपर वाले ऑप्शन में ठीक वॉलपेपर के बगल में ही आपको दिख रहा होगा वीडियो वॉलपेपर। सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। ओके, ये वीडियो वॉलपेपर आप देख सकते हैं दोस्तों, ये सब वीडियो वॉलपेपर है। इसको आप लाइव वॉलपेपर भी बोल सकते हैं। ये सब देख सकते हैं आप, ये सारे लाइव वॉलपेपर हैं। अब इसमें से आप अपने मनपसंद का कोई भी वॉलपेपर लगा सकते हैं अपने फ़ोन में। आई होप कि आपको इतना पता चल गया होगा। अब बात करते हैं बैटरी लेवल। इसका मतलब क्या है दोस्तों? बैटरी लेवल मतलब आपका, जैसे आप इस वॉलपेपर को लगाते हो अपने फ़ोन में, जैसे आपका बैटरी लेवल लो है और मीडियम, ये इसके हिसाब से चेंज होता रहता है ये वॉलपेपर। ये काफ़ी यूनिक वॉलपेपर है। अगर आप इस वॉलपेपर को लगाते हो तो आपका बैटरी लेवल, आपके फ़ोन का बैटरी लेवल अगर ज़्यादा रहेगा तो दूसरा वॉलपेपर दिखेगा, मीडियम रहेगा दूसरा वॉलपेपर दिखेगा, और लो रहेगा तो दूसरा वॉलपेपर दिखेगा। मतलब सिंपल मतलब क्या है कि ये बैटरी लेवल मतलब आपके फ़ोन में कितना बैटरी लेवल, कितना बैटरी हेल्थ है, उसके हिसाब से ये परफॉर्मेंस करता है। आई होप कि आप समझ गए होंगे। अब बैक कर लेते हैं। ये सारे वैसे ही हैं, ये सब बैटरी हेल्थ के हिसाब से सब चेंज होते रहते हैं। आप ये भी लगा सकते हैं अपने फ़ोन में। और उसके बगल में ही आपको दिख रहा होगा ड्यूअल, उस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। इसका मतलब क्या है दोस्तों? इस वॉलपेपर को आप लगाते हैं तो आपकी होम स्क्रीन और लॉक स्क्रीन दोनों पे वॉलपेपर लगेगा, बट अलग अलग लगेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। जैसे ये मैं सेलेक्ट करता हूँ, अगर इस वॉलपेपर को मैं लगाता हूँ तो होम स्क्रीन पर अलग दिखेगा और लॉक स्क्रीन पर अलग दिखेगा। इस तरह से इसका है। चलिए बैक कर लेते हैं। अब बात करते हैं दूसरे ऑप्शन के बारे में। दूसरा ऑप्शन है 24 आवर वॉलपेपर। सिंपल इस पर क्लिक करते हैं। तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, आप जान लेते हैं। इसका मतलब ये है कि आप दिन में 24 घंटे होते हैं और 12 घंटे सुबह, 12 घंटे रात। ये अगर आप ये सब वॉलपेपर लगाते हैं तो 12 घंटे बाद ऐसा चेंज होते रहता है ये वॉलपेपर।
मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि रात में चेंज हो जाएगा वॉलपेपर, दिन में कोई और हो जाएगा, ऐसा मतलब 2 वॉलपेपर रहेगा। आप आई होप कि आप समझ गए होंगे। मतलब ये चेंज होता है, दो दो वॉलपेपर है, दोनों चेंज होगा रात और दिन के समय पे। सो चलिए बैक कर लेते हैं। ओके, तो आई होप कि आप ऊपर वाले ऑप्शन सारे समझ गए होंगे। वॉलपेपर, वीडियो वॉलपेपर, बैटरी लेवल वॉलपेपर, ड्यूअल वॉलपेपर, 24 आवर वॉलपेपर। तो इसमें इतना ही है। तो अब बात करते हैं रिंगटोन के बारे में। आप अपने मनपसंद का रिंगटोन लगा सकते हैं, कोई भी रिंगटोन। सिंपली नीचे वाले ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर वॉलपेपर, रिंगटोन, अलार्म, एआई जनरेटर, माई जेट करके। सिंपली आपको रिंगटोन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको ये सब दिख रहे होंगे, सब रिंगटोन है आपको मिल जाएंगे। आईफोन, बैरन, स्टार, कृष्णा फ्लूट, रोमांटिक, मेरी माँ, मेरा रब, ये सब आपको यहाँ पे जो मनपसंद वो आप रिंगटोन सेट कर सकते हैं अपने फ़ोन में। सिंपली आपको करना कुछ नहीं है, सिंपली आपको इस पर दबा देना है। यहाँ पे करने के बाद आपको जैसे वॉलपेपर लगाते हैं वैसे ही रिंगटोन सेट करना है। आप ये वॉलपेपर अलार्म में भी लगा सकते हैं, नोटिफिकेशन में भी लगा सकते हैं और मीडिया में भी सेव कर सकते हैं। इसको बैक कर लेते हैं। और अगर आपको लग रहा है कि आपका मनपसंद रिंगटोन नहीं है, तो आप यहाँ पे सर्च बार में सर्च भी कर सकते हैं। तो वो वॉलपेपर या रिंगटोन जो भी है सो आपको मिल जाएगा। ये सारे रिंगटोन्स हैं, आप इसको कोई भी अपने मन हिसाब से सेव कर सकते हैं। तो इसके बाद देखते हैं नोटिफिकेशन साउंड, वो भी आप सेट कर सकते हैं एक ही ऐप में, मतलब मल्टीपल काम एक ही ऐप में हो जाएगा। सिंपली आपको नोटिफिकेशन साउंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आने के बाद आपको ये सब जितना भी दिख रहा है ये सब नोटिफिकेशन साउंड है। यहाँ से आप नोटिफिकेशन सेट कर सकते हैं, आपको जो भी रखना है। आई होप कि ये जान गए होंगे। इतना जानने के बाद आपको नीचे दिख रहा होगा अलार्म, आप इसमें अलार्म भी लगा सकते हैं। सिंपली अलार्म वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ओके फ्रेंड्स, तो इतना करने के बाद आपको सेट अलार्म पर क्लिक कर देंगे तो अलार्म भी इसमें लग जाएगा और जो आपने सेट किया अलार्म वो रिंग बजेगा इसमें। ओके फ्रेंड्स, तो आई होप कि आप समझ गए होंगे। इसमें एआई जनरेटर भी मिलता है, सिंपली इस पर क्लिक करना है आपको। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या करना है आपको, आप अपना वॉलपेपर क्रिएट कर सकते हैं। कोई भी इमेज डाल के आप अपना वॉलपेपर क्रिएट कर सकते हैं जिस हिसाब से आपको चाहिए। सिंपली आपको ऐसा चूज़ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसको अपलोड कर लेना है और एआई आपका वॉलपेपर बना के दे देगा। तो उसके बाद आप वॉलपेपर अपने फ़ोन में सेट कर सकते हैं होंगे। अब आ जाते हैं होम पेज में। यहाँ पे आने के बाद आपको दिख रहा होगा ऊपर साइड में पॉपुलर, न्यूएस्ट, कैटेगरीज एंड प्रीमियम, ये 4 ऑप्शन देखने को मिलेंगे आपको। पॉपुलर में क्या है दोस्तों कि आप इसको क्लिक करते हैं तो जो वॉलपेपर सबसे ज़्यादा यूज़ हुए हैं या पॉपुलर हैं सारे वॉलपेपर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। तो आप यहाँ से भी कोई भी वॉलपेपर, पॉपुलर वॉलपेपर लगा सकते हैं। अब बैक कर लेते हैं। अब जानते हैं उसके पास में ही है न्यूएस्ट करके ऑप्शन, सिंपली इसको क्लिक करते हैं। ओके फ्रेंड्स, इसका मतलब है न्यूएस्ट मतलब जो सारे नए वॉलपेपर ऐड हुए हैं इस ऐप में, वो सारे यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। ये देखो, ये सारे न्यू वॉलपेपर्स हैं। यहाँ से भी आप कोई भी अपने मनपसंद का सेट कर सकते हैं। ये सिंपली बैक कर लेते हैं अब। ओके फ्रेंड्स, बैक करने के बाद आपको उसके बगल में ही दिख रहा होगा कैटेगरीज़ का ऑप्शन, सिंपली आपको कैटेगरी पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जिस भी तरह का सॉन्ग या वॉलपेपर, लाइव वॉलपेपर लाइक ट्रेंडिंग, रिसेंट, एनिमल्स, एनिमे, बॉलीवुड, लोगोस, कार एंड व्हीकल्स, डिज़ाइंस, ड्राइंग, इंटरटेनमेंट, फ़नी, गेम्स, मतलब जिस भी यहाँ पे सारे कैटेगरी आपको मिलेंगे जिस कैटेगरी का आपको चाहिए, मतलब नेचर, ड्राइंग, हॉलीडे, म्यूज़िक, हैकर, पैटर्न्स, सैम, ये सब आपको देखने के मिल जाएंगे। सिंपली ये कैटेगरी है, तो आप इस आई होप कि आप समझ गए होंगे। जिस कैटेगरी को आप चूज़ करेंगे उस कैटेगरी के हिसाब से आपको वॉलपेपर, रिंगटोन ये सब मिल जाएगा। आई होप कि आप समझ गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। थैंक यू, बाय।